लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। चार घंटे की बारिश में उपने नदी व नाले, रपटों व पुलियाओं के ऊपर से बहा पानी। डॉक्टर आम बेडक रंग गर्मा हो। तेज बारिश का सिलसिला शहर व आसपास के क्षेत्रों में मंगलवार सुबह से दोपहर करीब चार घंटे तक चला, जिससे नदी व नाले उफने तो मेहंदी कुंड, बामनिया कुंड व पाताल पानी के झरने भी शबाब पर रहे। निचले क्षेत्रों में पानी जमा हुआ। ग्रामीण क्षेत्रों में रपटों पर से ओवरफ्लो होकर पानी गुजरा। कोदरिया की पुलिया पर 2 फीट ऊंचाई तक बहाव रहा, जिससे आवागमन 2.5 घंटे तक बंद रहा। करीब 1.5 से 2 इंच तक बारिश दर्ज की गई। गुजराखेड़ा से गुजरी नदी लबालब रही और किशनगंज से होकर गुजरा नाला भी उफान पर रहा। गौशाला से होकर गुजरी गंभीर नदी भी उफान पर रही और यहां मौजूद पुल के नजदीक तक से होकर पानी का तेज बहाव रहा। चुरल नदी में भी पानी का तेज बहाव रहा। उधर बारिश से निचले क्षेत्रों में आफत भी हुई। भगोरा, कालाकुंड आदि गाँव के कुछ क्षेत्रों में पानी लबालब पानी भरा और रास्ते बंद हो गए। तहसील कार्यालय से मिली जानकारी अनुसार सुबह 8 बजे तक 28 mm बारिश दर्ज की गई, जबकि दिन भर में करीब 1.5 से 2 इंच बारिश हुई। अब तक करीब 7.3 इंच बारिश दर्ज की गई। झरनों में रहा तेज बहाव। बारिश के साथ ही पाताल पानी का झरना पूरे शबाब पर रहा। तेज बहाव के साथ झरने से पानी बहता रहा। इसके अलावा मेहंदी कुंड, बावनिया कुंड के झरनों में बारिश के पानी का तेज बहाव रहा। दूर तक झरने से गिरते पानी का आवाज गूंजती रही। ये आफत भी हुई। हाट मैदान स्थित सब्जी की दुकानों तक पानी पहुंच गया, जिसके कारण व्यापारियों को सब्जी की दुकानें हटाना पड़ी व दुकानों की सब्जियां बहती हुई नजर आई। सिमरोल टपा कार्यालय के रास्ते सहित आसपास की कॉलोनियों का क्षेत्र जलमग्न हो गया और JCB से खुदाई कर पानी निकासी की गई। दत्तोदा में रपट पर से 2 से 3 फीट ऊंचाई से पानी गुजरा, जिससे रास्ता करीब 2 से 2.5 घंटे तक बंद रहा। कुदरिया, मलेंडी, भगोरा, कालाकुंड, गवली, पलासिया, सांतेर आदि क्षेत्रों में खेतों में पानी भर गया। कोदरिया क्षेत्र में एक खेत सहित उस पर मौजूद कुआं पानी से लबालब भर गया। खेतों में पानी भरने से बोई गई फसलें खराब हुई व दोबारा बोवनी की स्थिति भी बनी। फोटो 2700:1 पाताल पानी के झरना इस तरह पूरे शबाब पर रहा और तेज बहाव के साथ झरने से पानी गिरा।